क्या सर्दी जुकाम आपको कर रहा है परेशान? सर्दी जुकाम से लड़ने के 5 घरेलू उपचार। पहला, शहद की चाय। खांसी के लिए एक लोकप्रिय घरेलू उपाय शहद को गर्म पानी में मिलाना है। कुछ शोधों के अनुसार शहद खांसी से राहत दिला सकता है। बच्चों में रात के समय होने वाली खांसी के उपचार पर एक अध्ययन किया गया। इसके अनुसार गहरे रंग के शहद की तुलना खांसी को दबाने वाली दवा डेक्स्ट्रोमेथोर्फन से की गई थी। शोधकर्ताओं ने बताया कि शहद ने खांसी से सबसे ज्यादा राहत प्रदान की और उसके बाद डेक्स्ट्रोमेथोर्फन ने। खांसी के इलाज में प्रभावी। इस शहद के चाय को बनाने के लिए 2 चम्मच शहद को गर्म पानी या किसी हर्बल चाय के साथ मिलाएं। इस मिश्रण को दिन में 1 या 2 बार पिएं। 1 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को शहद न दें। दूसरा, नमक पानी के गरारे। गले में खराश और गीली खांसी के इलाज के लिए यह सरल उपाय सबसे प्रभावी है। नमक का पानी गले के पिछले हिस्से में कफ और बलगम को कम करता है, जिससे खांसी ठीक हो सकती है। 1 कप गर्म पानी में आधा छोटा चम्मच नमक तब तक मिलाएं जब तक वह घुल न जाए। गरारे करने के लिए इस्तेमाल करने से पहले घोल को थोड़ा ठंडा होने दें। मिश्रण को थूकने से पहले कुछ क्षण के लिए गले के पिछले हिस्से पर लगा रहने दें। खांसी ठीक होने तक दिन में कई बार नमक के पानी से गरारे करें। छोटे बच्चों को नमक का पानी देने से बचें क्योंकि वे ठीक से गरारे करने में सक्षम नहीं होते हैं और नमक का पानी निगलना खतरनाक हो सकता है। तीसरा, अजवाइन। अजवाइन के खाने में और उपचार दोनों उपयोग है और यह खांसी, गले में खराश, ब्रोंकाइटिस और पाचन संबंधी समस्याओं के लिए एक सामान्य उपाय है। एक अध्ययन में पाया गया कि अजवाइन के फूल और आइवी के पत्तों से युक्त कफ सिरप तीव्र ब्रोंकाइटिस वाले लोगों में प्रभावी ढंग से और अधिक तेजी से खांसी से राहत देता है। इसके पौधे में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट इसके लाभों के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं। अजवाइन के फूल का उपयोग करके खांसी का इलाज करने के लिए 1 कप गर्म पानी में 2 टीस्पून सूखे अजवाइन डालकर थाइम चाय बनाएं। चाय बनने के बाद इसे 10 मिनट छोड़ दें और फिर छानकर पी लें। चौथा, अदरक। अदरक सूखी खांसी या दमा की खांसी को कम कर सकता है क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह दर्द से भी छुटकारा दिला सकता है। एक अध्ययन से पता चलता है कि अदरक में कुछ ऐसे एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण हैं जो गले को आराम दे सकते हैं, जिससे खांसी कम हो जाती है। शोधकर्ताओं ने मुख्य रूप से मानव टिश्यू और जानवरों पर अदरक के प्रभावों का अध्ययन किया है। इसे बनाने के लिए 1 कप गर्म पानी में 20 से 40 ग्राम ताज़ा अदरक के स्लाइस डालकर उबाल लें और अदरक की चाय बनाएं। पीने से पहले कुछ मिनट के लिए इसे छोड़ दें। स्वाद में सुधार के लिए शहद या नींबू का रस मिलाएं और खांसी को शांत करें। ध्यान रखें कि कुछ मामलों में अदरक की चाय पेट खराब या सीने में जलन पैदा कर सकती है। पांचवा, हल्दी का दूध। लगभग सभी भारतीय रसोई में पाया जाने वाला एक आवश्यक चीज है हल्दी। हल्दी में एक मजबूत एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कई स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज में मदद करता है। गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीना सर्दी और खांसी से लड़ने का एक लोकप्रिय और प्रभावी तरीका है।
सोने से पहले एक गिलास गर्म हल्दी वाला दूध पीने से सर्दी और खांसी से जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है। तो यदि आपको अगली बार सर्दी जुकाम होता है, तो बिना देर किए इन उपचारों को अपनाएं। धन्यवाद।